साल 1930 में वैज्ञानिक स्टीव नाइल ने बताया था कि भूकंप आने से पहले कुछ जानवरों को कुछ समय पहले ही भूकंप आने का आभास हो जाता है। कुत्ते और बिल्लियां इस पर ज्यादा प्रतिक्रिया करती हैं। कई रिसर्च में यह बात खुलकर आई है कि इन जानवरों को कुछ सेकंड पहले ही भूकंप का एहसास हो जाता है और इस वजह से उनकी गतिविधियों में भी अंतर आता है। कहा जाता है कि भूकंप से पहले इन जानवरों को होने वाले एहसास के चलते ये बेचैन हो जाते हैं और कुछ तो अजीब हरकतें भी करने लगते हैं।